सतनाम श्री वाहेगुरु साहिब जीओ तुद आगै अरदास हमारी जीओ पिंड सब तेरा कहो नानक सब तेरी वडियाई कोई नाओ ना जाने मेरा दाता तू ना करे ते होर करे केड़ा मेरिया सबे जरूरतां पूरियां लोकी तक देने अब गुना मेरे मैं ता तक दा रहमतां तेरिया नू तू ठाकुर तुम पै अरदास जीओ पिंड सब तेरी रा तुम मात पिता हम बारक तेरे तुमरी कृपा मैं सुख कनेरे तू समरथ अकथ अगोचर तू समरथ अकथ अगोचर जीओ पिंड तेरी रा रैम तेरी सुख पाया सदा नानक की अरदास सदा नानक की अरदास गुरपूरे कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी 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 ये कृपा तारी पूरी लोच हमारी गुरपूरे कृपा तारी प्रभ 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 पूरी लोच हमारी कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी पूरी लोच हमारी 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 प्रभ पूरी लोच हमारी पूरी लोच हमारी प्रभ पूरी लोच हमारी पूरी लोच
कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी पूरे कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी गुर पूरे कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी पूरे कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी पूरे कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी ई कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी गुरपुरे कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी कृष्ण रह आए आनंद मंगल सुख पाए सतगुर होए दयाल ता शरदा पूरी है सतगुर होए दयाल न कबहू चूरी है सतगुर होए दयाल ता दुख न जानी है सतगुर होए दयाल ता हर रंग माणी है सतगुर होए दयाल ता जम का डर के हा सतगुर होए दयाल ता सद ही सुख देहा सतगुर होए दयाल ता नवनिध पाई है सतगुर होए दयाल ता साच समाई है गुरु पूरे कृपा तारी प्रभ पूरी लोच हमारी जदों कृपा गुरां दी होवे इच्छा सबे होण पूरियां जदों कृपा गुरां दी होवे इच्छा सबे होण पूरियां जदों कृपा गुरां दी होवे गुरां दी होवे गुरां दी होवे इच्छा सबे होण पूरियां जदों कृपा गुरां दी होवे इच्छा सबे होण पूरियां होन पूरियां जी इच्छा सबे होन पूरियां प्यारे जी इच्छा सबे होन पूरियां प्यारे जी इच्छा सबे होन पूरियां तेरे प्यारे इच्छा सबे होन पूरियां प्यारे जी सपे होन पूरियां रे चा सपे होन पूरियां जदों कृपा गुरां दी होवे
ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੀ ਹੋਵੇ ਇੱਛਾ ਸਦੇ ਹੋਣ ਪੂਰੀਆਂ ਜਦੋਂ ਕਿਰਪਾ ਗੁਰਾਂ ਦੀ ਹੋਵੇ ਇੱਛਾ ਸਦੇ ਹੋਣ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਣ ਪੂਰੀਆਂ ਹੋਏ ਇੱਛਾ ਸਭੇ ਹੋਣ ਪੂਰੀਆਂ ਸਤਿਗੁਰ ਹੋਏ ਦਿਆਲ ਤਾਂ ਸਰਦਾ ਪੂਰੀ ਹੈ ਸਤਿਗੁਰ ਹੋਏ ਦਿਆਲ ਨਾ ਕਬੂ ਚੂਰੀ ਹੈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜੁੜ ਬੈਠੀ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਅਪਾਰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਅਪਾਰ ਰਹਿਮਤਾਂ ਵਰਤਾਈਆਂ ਨੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਪੁੱਤਰੀ ਬੀਬਾ ਕਰਮਜੀਤ ਕੌਰ ਸਮੂਹ ਕਨੇਡਾ ਨਿਵਾਸੀ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਬੱਚੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੀ ਸੁੱਖ ਸ਼ਾਂਤੀ ਲਈ ਦੁੱਖਾਂ ਵਿਘਨਾਂ ਕਲੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਭਜਨ ਦੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਵਾਸਤੇ ਮਹਾਨ ਉੱਦਮ ਉਪਰਾਲਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਬਾਣੀ ਦੇ ਜਾਪ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਕਰਵਾਏ ਗਏ ਔਰ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਨਿਰਵਿਘਨਤਾ ਸਹਿਤ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਵਰਤਾਈਆਂ ਮਿਹਰਾਂ ਵਰਤਾਈਆਂ ਇਹਨਾਂ ਜਾਪਾਂ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋਈ ਪਰਸੋਂ ਰੋਜ਼ ਤੋਂ ਸ਼ੁਕਰਾਨੇ ਦੇ ਅਖੰਡ ਜਾਪ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਸਨ ਨਾਲ ਸ੍ਰੀ ਸੁਖਮਨੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਅਖੰਡ ਜਾਪ ਪਾਠ ਆਦਿ ਤੋਂ ਮੱਧ ਤੋਂ ਅੰਤ ਸੰਪੂਰਨ ਤਾਈ ਭੋਗ ਪਾਏ ਗਏ ਫਿਰ ਨਾਨਕ ਸਰ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਅਨੁਸਾਰ ਆਰਤੀ ਆਰਤਾ ਭੋਗਾਂ ਦੇ ਸ਼ਬਦ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਮਾਂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋਇਆ ਕਲਯੁਗ ਮੈਂ ਕੀਰਤਨ ਪ੍ਰਧਾਨਾ ਗੁਰਮੁਖ ਜਪੀਏ ਲਾਏ ਧਿਆਨਾ ਆਪ ਤਰੇ ਸਗਲੇ ਕੁੱਲ ਤਾਰੇ ਹਰ ਦਰ ਗਏ ਪਤ ਸਿਉਂ ਜਾਏਗਾ ਸੋ ਜਿੰਨਾ ਕੁ ਸਮਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਪਿਆਰ ਸਹਿਤ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਭਰੀਏ ਕੋਈ ਵੀ ਰਸਨਾ ਵਾਂਝੀ ਨਾ ਰਹੇ ਪਿਆਰ ਸਹਿਤ ਬੁਲਾਓ ਫਤਿਹ ਆਖੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਮਹਾਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਪਾਵਨ ਬਾਣੀ ਦੇ ਜਾਪ ਹੋਏ ਸੇਵਾ ਹੋਈ ਸਿਮਰਨ ਹੋਇਆ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਦੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਚੱਲੇ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਸੰਗਤ ਵਿੱਚ ਇਹ ਬਚਨ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਜਗਿਆਸੂ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਕਰਦਾ ਸੇਵਾ ਸਿਮਰਨ ਕਰਦਾ ਦਸਵੰਧ ਗੁਰੂ ਦੇ ਲੇਖੇ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਵੀ ਸਾਡਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਦਾਨ ਪੁੰਨ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਹਿਣਾ ਪੁਰਾਣੇ ਸਮਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਜੱਗ ਕਰਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਨਾ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇੱਕ ਕੰਡਿਆਲ ਬੰਨ ਲਿਆ ਇੱਕ ਟਲ ਲਮਕਾ ਦਿਆ ਕਰਨਾ ਜੱਗ ਹੋਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕੰਡਿਆਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਖੜਕ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਉਹ ਟੱਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਖੜਕ ਪੈਂਦਾ ਸੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਣਾ ਵੀ ਸਾਡਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਦਾਨ ਪੁੰਨ ਦਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਰਮ ਹੋਣ ਤੇ ਉਹ ਕੰਡਿਆਲ ਉਹ ਟੱਲ ਉਦੋਂ ਹੀ ਖੜਕ ਪਵੇ ਨਾ ਖੜਕੇ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੋ ਦਿਨ ਮਹੀਨਾ ਦੋ ਮਹੀਨੇ ਛੇ ਮਹੀਨੇ ਸਾਲ ਨਾ ਖੜਕੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਕੰਡਿਆਲ ਉਹ ਟੱਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨਹੀਂ ਸੀ ਖੜਕਦਾ ਉਹਨਾਂ ਚਿਰ ਉਹ ਪੁੰਨ ਦਾਨ ਪੂਜਾ ਸਿਮਰਨ ਚੱਲਦਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਪਰ ਕਲਯੁਗ ਦੇ ਅਵਤਾਰ ਸਹਿਬ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਮਹਾਨ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ
महान साडे ते तरस कीता है। अज जदों सिख पुन दान करदा है अपनी किरत कमाई दे विचों दसवंद गुरु दे लेखे लाउंदा, सतगुरु उसे वेले ही दस देंदे ने भी तेरा कीता होया दान पुन दरगाह विच हरा होया के नहीं होया, तेरी हाजरी दरगाह विच लगी है के नहीं लगी है। साध संगत बाबा जी ने कहना किस तरह जदों समाप्ति ते सतगुरु हुक्मनामा बख्शिश कर दे आ ना हुक्मनामा कहना, जे ते हुक्मनामा आया है ताड़ना दा फिर ते समझ ली तेरी सेवा विच तेरी भावना विच अजे कोई कमी है, कमी है। ते जे हुक्मनामा आया खुशियां दा प्रसन्नता दा फिर समझ ली तेरा कीता होया दान पुन दरगाह दे विच हरा हो गया, तेरी हाजरी दरगाह दे विच लागी है। इस परिवार बलियों जो पिछले दिनों तो सेवा हुई सिमरन होया जप तप होया पुन दान होया सतगुरां ने मेहर कीती कृपा कीती है, खुशियां भरे हुक्मनामे बख्शिश कीते, गुरपूरा भेट्यो वडभागी मनहै भया परगासा कोए ना पहुंचण हारा दूजा अपने साहिब का परवासा। कहिंदे सिखा जिथे आसरा तैनू तेरे गुरु ने आके देना है ना उथे कोई आसरा तैनू होर नहीं दे सकदा, जिथे तेरी बांह तेरे गुरु ने आके फड़नी है उथे बांह तेरी कोई होर नहीं फड़ सकदा, तिथे तू समर्थ जिथे कोई नाहे उथे तेरी रख अग्नि उधर माहे, सुन के जम के दूत नाए तेरे छड जाहे, भौजल बिखम सगाहो गुर शब्दी पार पाए, जिन को लगी प्यास अमृत सही खाए, कल मैं एहो पुन गुण गोबिंद गाहे। कहिंदे कलयुग दे विच सब तो वड्डा पुन है ही है संगत विच मिल के मालक दे गुण गाउणे, गुरपूरा भेट्यो वडभागी मनहै भया परगासा कोए न पहुंचण हारा दूजा अपने सहब का परवासा, अपने सतगुर कै बलिहारै आगै सुख पाछै सुख सहजा घर आनंद हमारै। कहिंदे उस गुरु तो बलिहार जाइए उस गुरु तो कुरबान जाइए जिस गुरु की मेहर सदका जिस गुरु की कृपा सदका साडे घर विच इह आनंद बने, जिस गुरु की कृपा सदका साडा लोक भी सुखिया हो रहा ते अगे वास्ते परलोक भी सहेला हो रहा। आखो सतनाम श्री वाहे, परलोक भी सहेला हो रहा अपने सतगुर कै बलिहारै आगे सुख पाछे सुख सहजा घर आनंद हमारा, अंतर जामी करने हारा सोई खसम हमारा, निरपव भये गुर चरणी लागे एक राम नाम अधारा, सफल दर्शन अकाल मूर्त प्रभ है भी होवन हारा, कंठ लगाए अपने जन राखे अपनी प्रीत प्यारा, वड्डी वड्याई अचरज शोभा कारज आया रासे, नानक को गुर पूरा भेटे सगले दुख बनासे। कहिंदे जदों पूरे गुरु दा आसरा मिल जावे पूरे गुरु ने साडी बांह फड़ ली पूरे गुरु ने अपने चरणा नाल ला लिया, जिथे सतगुरु आप आ जाण फिर उथे दुखां दलिद्रां विघना बनासां दा नाश हो जांदा है, दुखां दलिद्रां दे डेरे उत्थों चक्के जांदे ने, विघन बनासन सब दुख नासन सतगुर नाम दरड़ाया, होए पाप भए सब पावन जन नानक सुख कर आया, सा धरत भई हरियावली जिथे मेरा सतगुर बैठा आए, से जंत भए हरियावले जिन्नी मेरी सतगुर देखिया जाए। आपां पढ़दे हां जिथे नाम जपिए प्रभ प्यारे से अस्त्र सोहन चवारे, कहिंदे जिथे नाम जपिया जांदा ओ महल माड़ियां चवारे सोभदे ने ओ सुहावणे ने, ते जिथे नाम नहीं जपिया जांदा जिथे नाम ना जपिए मेरे गोविंदा सेई नगर उजाड़ी जियो, साध संगत ओ नगर भावें वसदे ही होण पर जिथे मालक दी याद नहीं मालक दा सिमर नहीं, कहिंदे उजाड़ पई धरती वांग ने सुकी पई धरती वांग ने, ते जिथे रहण वाले जीव परमात्मा दा शुकराना करदे ने परमात्मा नूं याद करदे ने, भली सुहावी छपरी जा मैं गुण गाए कित ही कामना धौल हर जित हर विसराए। कहिंदे महल माड़ियां किसे कम दियां नहीं
ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਘਰ ਵੀ ਸੁਹਾਵੇ ਉਹੀ ਨੇ ਔਰ ਧਰਤੀ ਵੀ ਸੁਹਾਵੀ ਉਹੀ ਹੈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਪਿਆਰੇ ਜੀ ਧਰਤੀ ਸੁਹਾਵੀ ਲੱਗਦੀ ਪਿਆਰੇ ਜੀ ਧਰਤੀ ਸੁਹਾਵੀ ਲੱਗਦੀ मेरे प्यारे धरती सुहावी लगदी प्यारे दी धरती सुहावी लगदी ते प्यारे हा धरती सुहावी लगदी प्यारे दी धरती सुहावी लगदी प्यारे दी धरती सुहावी लगदी धरती सुहावी लगदी तेरे प्यारे हा धरती सुहावी लगदी प्यारे दी धरती सुहावी लगदी ए प्यारे हा धरती सुहावी लगदी जिथे वसते तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे जिथे वसते तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे जिथे वसते तेरे वसते तेरे प्यारे जिथे वसते तेरे प्यारे हाँ वसते तेरे प्यारे जिथे वसते तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे जिथे वसते तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे जिथे वसते तेरे प्यारे तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे ओ वसते तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे वसते तेरे प्यारे जिथे वसते तेरे प्यारे तेरे प्यारे जिथे वसते तेरे प्यारे प्यारे जी धरती सुहावी लगदी प्यारे जी धरती सुहावी लगदी प्यारे जी धरती सुहावी लगदी मेरे प्यारे प्यारे जी धरती सुहावी लगदी ये प्यारे हाँ धरती सुहावी लगदी वाहेगुरु कबीर सोई मुख तन है जा मुख कही है देही कसकी बापुरी पवित्र होए गो कबीर सोई मुख तन है जा मुख कहिए राम देही किस की बापरी पवित्र होए गो ग्राम ओ कहंदे मुखड़े सुहावे ने ओ मुखड़े तन ने जेडे मुखड़िया विचों मालक दा शुकराना हो रहा जेडे मुखड़े दे विचों वाहेगुरु राम राम दा सिमरन हो रहा कहंदे जिथे मालक दा शुकराना करन वाले वसदे आ ना शुकराना करन वालियां दा ते भला होना ही होना कहंदे ओ नगर तर जांदा आखो सतनाम नगर तर जांदा है सहब श्री गुरु अर्जन देव जी महाराज हरिमंदर साहब जी दी पावन पवित्र धरती ते सेवा निभा रहे ने ते सतगुरां दा बड़ा ही प्यारा सेवक नौजवान लड़का जिस दा नां इतिहास विच भाई सोमा आउंदा ए विचार मैं तां शुरू कीती है क्योंकि अज 15 दिन दा समा हो जाना इस परिवार ने सतगुरां दी बड़ी भावना नाल सेवा कीती है बड़ी श्रद्धा नाल सेवा कीती है जेडे श्रद्धा नाल जेडे भावना नाल सेवा करदे आ ना सतगुरु ते पतत पावन हर बिरद सदाए एक तिल नहीं भन्ने काले गुरु एक तिल जिन्ना कीता होया साडा रखदा नहीं है दाता मेरा वरताउंदा है जे सेवा भावना नाल करिए सतगुर की सेवा सफल है जे को करे चित लाए मन चिंदिया फल पावना होमै विचों जाए मन चिंदे फल प्राप्त हुंदे ने इच्छावां पूरियां हुंदियां ने
जे नमाणे होके सेवा करी नमाणे होके। भाई सोमा अंतां दा गरीब घर विच कल्ली मां पिता दा साया सिर ते नहीं, रोज जाना हरमंदर साहब सतगुरां दे दर्शन करने संगतां दे दर्शन करने सेवा करनी शामां नूं घर आ जाना। एक डंग दा प्रसादा घर पकदा ते दूसरे दा फिक्र है मिलना कि नहीं मिलना। एक दिन मां कहण लगी पुत सोमिया तू जवान हो गया, मापियां नूं बड़ियां आशावां हुंदियां ने बच्चियां दे सिरां ते बड़ेपा सौखा हो जावे, बच्चे साढ़े चंगा पढ़न चंगी नौकरी करन चंगा कम करन चंगी कमाई होवे, सुख इन्हां दी झोली विच भी पैण ते इन्हां सदका असीं भी सुख माण सकीए। पुत तू जवान हो गया तू वेला फिरदा चंगा नहीं लगदा कोई कम करिया कर। मां मैं की कम करिया करां? कहन लगी पुत मैं तेनू घुंगणियां दा प्रसाद बना के दिया करांगी ते ओ घुंगणियां दा प्रसाद तू दरबार साहब दी ड्योढ़ी मूहरे जाके बेचिया कर, नाले ते कमाई हो जाया करेगी, नाले फिर आउंदा आउंदा तू सतगुरां दे दर्शन भी कराया कर संगतां दी सेवा भी कराया कर, तेरी सेवा भी पूरी हो जाया करेगी ते कमाई भी हो जाया करेगी, मां जिवें तेरा हुक्म होवे। कहिंदे मां अमृत वेले उठी घुंगणियां दा प्रसाद तैयार करके भाई सोमे नूं फड़ाया ते भाई सोमे ने साध संगत घुंगणियां दे प्रसाद दी दुकान जाके दरबार साहब दी ड्योढ़ी मूहरे लाई। हुण गरीब है ते गरीबो गरीबी दुकान लाई है ते जिहड़े गरीब दुकानां लाउंदे ने आपां मेलियां विच वेखदे आ, इक ते हुण शहरां दे विच वड्डे वड्डे सेठां दीआं दुकानां ते ओह वड्डे वड्डे शोरूम बणाउंदे ने दुकान नूं सजाउंदे ने खिच दा केंद्र बणाउंदे ने वी सजावट वेख के ही ग्राहक आवे, ते जिहड़े हुण गरीब ने मेलियां विच आपां वेखीदा कोई खिडौने वेचदा कोई पकौड़िआं दी दुकान लाउंदा है ओह ते धरती ते हेठां ही कोई बोरी विछा लैंदा कोई पल्ली विछा लैंदा ते जदों कोई उन्हां तों वस्तु खरीददा जिहड़ी माया हुंदी है ओह साध संगत फड़ के बोरी दे लड़ हेठां ही अगला देई जांदा है पल्ली दे लड़ हेठां ही देई जांदा। इसे तरां भाई सोमे ने भी धरती ते कपड़ा विछाया ते घुंगणियां दे प्रसाद दी दुकान लाई, बड़ा प्यारा होका दिंदा देंदिआं देंदिआं सारा प्रसाद विक गया। जिहड़ी माया आउंदी जिहड़ी कमाई आउंदी फड़ फड़ के उस कपड़े दे लड़ हेठां देई जांदा। जदों सारा प्रसाद विक गया ना साध संगत कहिंदे कपड़े दा लड़ चुकिआ ते माया चुक के गिणनी शुरू कीती भी कमाई किन्नी कु होई, गिणनी शुरू कीती ध्यान माया विच नीवी पाई होई है की होया इन्ने चिर नूं दीन दुनिया दे मालक पंजवें पातशाह धन श्री गुरु अर्जन देव महाराज जी भाई सोमे दी दुकान ते आ गए। दुकान ते आ के आवाज मारी कहिंदे सोमिया की करदा है, सोमिया की करदा। जदों ए रस भरी आवाज मिठी आवाज भाई सोमे दे कन्नां विच पई हैरान ही हो गया। कहिंदा सवेर तो लैके ग्राहक बड़े आए बड़िआं ने आवाजां मारियां भी भाई की वेचदा ए सौदा किवें लाया प्रसाद किन्ने दा है, पर आ जिहड़ी आवाज मेरे कन्नां विच पई है ए आवाज किसे आम बंदे दी नहीं है, ए आवाज किसे आम बंदे दी नहीं है। मिठ बोलड़ा जी हर सज्जन स्वामी मोरा हौ संभल थकी जी ओ कदे ना भूलै। प्यारे सज्जन स्वामी मोरा मिठे मिठे बोल बोलदा, प्यारे सज्जन स्वामी मोरा मिठे मिठे बोल बोलदा, प्यारे सज्जन स्वामी मोरा मिठे मिठे बोल बोलदा, बोल बोलदा सज्जन स्वामी मोरा, स्वामी मोरा, स्वामी मोरा मिठे मिठे
ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆਰੇ ਸੱਜਣ ਸੁਆਮੀ ਮੋਰਾ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆਰੇ ਜੀ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆਰੇ ਜੀ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆਰੇ ਜੀ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਪਿਆਰੇ ਜੀ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਬੋਲਦਾ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਜੀ ਬੋਲ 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 ਬੋਲਦਾ ਸੱਜਣ ਸੁਆਮੀ ਮੋਰਾ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਸੱਜਣ ਸੁਆਮੀ ਮੋਰਾ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਬੋਲਦਾ ਸੱਜਣ ਸੁਆਮੀ ਮੋਰਾ ਮਿੱਠੇ ਮਿੱਠੇ ਬੋਲ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਬੜੀ ਦੁਨੀਆ ਮਾਰਦੀ ਹੈ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਬੜੇ ਪੁਕਾਰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਆਹ ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਕੰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੈ ਇੰਨਾ ਰਸ ਇੰਨਾ ਆਨੰਦ ਜਿਹੜਾ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਗੁਰੂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਦਾ ਹੈ ਨਾ ਗੁਰੂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਪਾਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਭਾਵੇਂ ਪੜ ਪਾਠੀ ਸਿੰਘ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਰ ਕੋਈ ਹਿਰਦੇ ਤੋਂ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਸੁਣੇ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਤੇ ਸਦ ਸੰਗਤ ਇਉਂ ਜਾਪੇਗਾ ਜਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨੇ ਆਪ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨੇ ਗੱਲ ਤੇ ਮੰਨਣ ਦੀ ਹੈ ਮੰਨਣ ਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਨਿਗਾਹ ਉਤਾਂਹ ਚੁੱਕੀ ਕੀ ਵੇਖਦਾ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਭਾਈ ਸੋਮੇ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਖੜੇ ਹੈਰਾਨੀ ਹੋ ਗਿਆ ਵੇਖ ਕੇ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਸੀਸ ਰੱਖਿਆ ਰੋ ਰੋ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਚਰਨ ਧੋ ਦਿੱਤੇ ਭਾਈ ਸੋਮਿਆਂ ਵੈਰਾਗ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦਾ ਰੋ ਕਿਉਂ ਰਿਹਾ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗਰੀਬ ਨਵਾਜ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਰਦਾ ਸੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗਰੀਬਾਂ ਨੂੰ ਨਵਾਜਣ ਆਇਆ ਪਰ ਅੱਜ ਅੱਖੀਂ ਵੇਖ ਲਿਆ ਆ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗਰੀਬ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਖੜੇ ਮੈਂ ਵੇਖਦਾ ਰੋਜ਼ ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸੇਠ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਕੇ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਦੇ ਨੇ 36 ਪਦਾਰਥ ਦੇ ਪਕਵਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਵੱਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਵਿਛਾਈਆਂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਬੇਨਤੀਆਂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦਿਓ ਮਿਹਰ ਕਰ ਦਿਓ ਸਾਡੇ ਘਰ ਚਰਨ ਪਾ ਦਿਓ ਸਾਡੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਚਰਨ ਪਾ ਦਿਓ ਪਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਨਾ ਮਨਜ਼ੂਰ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸੇਠਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਛੱਡਦੇ ਹੋਏ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਆ ਗਏ ਹੋ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਵੇਖ ਲਿਆ ਮੇਰੇ ਗਰੀਬ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀ ਵੇਖ ਲਿਆ ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਸੇਠ ਪਾਸੇ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗਰੀਬ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਤੇ ਆ ਗਏ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸੋਮਿਆ ਅਸੀਂ ਤੇਰੀ ਗਰੀਬੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ
असी किसे दे छत्ती पदार्थ नहीं वेखदे, असी वड़े वड़े महल नहीं वेखदे, असी वड़ियां वड़ियां विशाइयां मखमली सेजा नहीं वेखदे, असी ते प्रेम वेखदे हां, असी ते प्यार वेखदे हां। प्यार ही सी, प्रेम ही सी, साध संगत बिदर दे अंदर प्रेम दे नाल याद करदा सी महाराज। राजयां महाराजयां दे रोज जांदे हो, कदे गरीब दी कखां दी कुली नूं भाग लाओगे, कखां दी कुली विच चरण पाओगे। एक पासे दुर्योधन ने छत्ती पदार्थ बनाए ते साध संगत कृष्ण भगवान तो समां भी लिया, ते दूसरे पासे साध संगत बिदर कखां दी कुली विच रहिंदा याद करदा अंदरों महाराज मेहर कर दे, कृपा कर दियो। दुर्योधन दे छत्ती पदार्थ ठुकरा दिते ते जाके बिदर दी कुली नू भाग ला दिते, कुली नू भाग ला दिते। ते हुण दुर्योधन सी जेड़ा ओ अमीर सी, समय दा राजा सी, सुख आराम सब कुछ ओदे कोल सन, जोर भी सी कृष्ण भगवान ते, ते नाराज होए महाराज मेरे महल छड्डदे होए मेरे गोले दे घर चले गए, गोले दे घर चले गए। ते जवाब की मिलिया, कहिंदे राजन कौन तुम्हारे आवे, ऐसो भाओ बिदर को देखियो, ओ गरीब मोहे भावे। कहन लगे ऐसा प्रेम वेखिया, ऐसी भावना वेखी, तेरे बनाए हुए छत्ती पदार्थ, तेरे वड़े वड़े महल सानू नजर ही नहीं आए, नजर आया ते बिदर दा प्रेम आया। आखो सतनाम, बिदर दा प्रेम आया। ते साध संगत जे अंदरों प्रेम करिए ना, अंदरों प्रेम, ते कृष्ण भगवान ने जवाब ही ए दिता सी, मूह लालन स्यो प्रीत बनी, तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी। कहिंदे जदों खिच के प्रीतां पाईआं होण ना, खिच के प्रीत लाई होवे, जदों दिलों कोई याद करदा है फिर दुनिया एक पासे रहिंदी है, ते केवल अपना प्यारा ही याद आउंदा, अपना प्यारा याद आउंदा, ते प्यारे वली भगवान खिचिया जांदा है। साध संगत इस करके बिदर नूं भी जवाब दिता कृष्ण भगवान ने, खिच बिदर दे प्रेम वाली पैगी, तेरे केड़ा आवे राजना, खिच बिदर दे प्रेम वाली पैगी, तेरे केड़ा आवे राजना, तेरे केड़ावे लालना, तेरे प्रेम वाली पैगी, तेरे केड़ावे राजना। प्रेम है ना जड़ा, प्रेम भी किसे दे गुण वेख के कीता जांदा, किसे ते भावना गुण वेख के कीती जांदी, जिहदे गुण चंगे लगन। ध्यान रखियो, जे मालक नाल प्रेम पाउणा है ना, असीं मालक नाल प्रेम क्यों पाउंदे आं, मालक नूं याद क्यों करदे आं, क्योंकि मालक दे गुण सानूं चंगे लगदे ने, मालक दे गुण सानूं चंगे लगदे ने। ते सब तों वड्डा मालक दा गुण केड़ा है, सब तों वड्डा मालक दा गुण ए है, तूं समरथ वड्डा मेरी मत थोरी राम, पाले किरत कणा पूर्ण दृष्ट तेरी राम। सब तो वड्डा मालक दा गुण ए है, ओ किरत कणा नूं भी रोजी दे रहा, जेड़े ओदा शुकराना करदे ने, जेड़े ओदी याद विच जुड़दे ने, उहनां नूं ते रोजी देनी देनी है। जेड़े उहनूं याद नहीं करदे, जेड़े उहनूं भुलाई बैठे ने, मालक उहनां नूं भी रोजी दे रहा, जेड़े दिन रात उहनूं माड़ा बोलदे ने। बड़े ने ऐसे जेडे कहंदे असीं ते रब नूं मन्नदे ही नहीं, आखो सतनाम, बड़े ने ऐसे जेडे कहंदे असीं ते रब नूं मन्नदे ही नहीं, असीं ते बाणी दी होंद नूं मन्नदे ही नहीं, असीं ते गुरु दी होंद नूं मन्नदे ही नहीं, पर रब वेखो किड्डा मेहरबान है, किड्डा दयालू है, उहनां नूं भी रोजी दे रहा, उहनां नूं भी सुखां दे नाल नवाज रहा है।
ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਰੁਜ਼ਗਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਰੋਜੀ ਦੇਣੀ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਧਿਆਨ ਰੱਖਿਓ, ਜੇ ਅਸੀਂ ਮਾਲਕ ਦੇ ਗੁਣ ਵੇਖ ਕੇ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਪਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਨਾ ਤੇ ਮਾਲਕ ਵੀ ਸਾਡੇ ਗੁਣ ਹੀ ਵੇਖਦਾ, ਮਾਲਕ ਵੀ ਸਾਡੇ ਗੁਣ ਵੇਖਦਾ। ਗੁਣ ਵੇਖ ਕੇ ਜਿੰਨੇ ਗੁਣ ਵਧਾਈ ਜਾਵਾਂਗੇ ਨਾ ਓਨਾ ਹੀ ਮਾਲਕ ਸਾਡੇ ਨੇੜੇ ਹੁੰਦਾ ਜਾਏਗਾ। ਜਿੰਨੇ ਗੁਣ ਵਧਾਈ ਜਾਵਾਂਗੇ ਖਰਚ ਬੰਨ ਚੰਗਿਆਈਆਂ, ਮਤ ਮਨ ਜਾਣੈ ਕੱਲ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕੈ ਦੇਸ਼ ਜਾਏ ਤਾਂ ਸੁਖ ਲਹੇ ਮਹੱਲ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਬੰਨੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਿੰਨੇ ਗੁਣ ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਬੰਨੀ ਜਾਵਾਂਗੇ ਓਨਾ ਮਾਲਕ ਸਾਡੇ ਨੇੜੇ ਹੁੰਦਾ ਜਾਏਗਾ। ਪ੍ਰੇਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਭਾਵਨਾ ਜਿਹੜੀ ਕਿਸੇ ਦੇ ਗੁਣ ਵੇਖ ਕੇ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੁਰਯੋਧਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਸੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਵੀ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ ਕਿਹੜਾ, ਮੇਰੇ ਵਰਗੇ ਪਦਾਰਥ ਕਿਹਨੇ ਬਣਾਏ ਹੋਣੇ ਆ, ਮੇਰੇ ਵਰਗੀਆਂ ਸੇਜਾਂ ਕਿਹਨੇ ਵਿਛਾਈਆਂ ਹੋਣੀਆਂ। ਉਹ ਗੁਣ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਪ੍ਰੇਮ ਮਾਲਕ ਨੂੰ ਪਾਇਆ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਬਿਦਰ ਕੱਖਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲੀ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਰਾਜਿਆਂ ਮਹਾਰਾਜਿਆਂ ਦੇ ਰੋਜ਼ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਮੈਂ ਗਰੀਬ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛਪਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਵਿੱਚ ਸਮਰੱਥਾ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ। ਪਰ ਇੱਕ ਭਾਵਨਾ ਹੀ ਹੈ, ਭਾਵਨਾ ਹੀ ਹੈ, ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਵਨੀ ਭਗਤ ਹੋਏ ਕੌਡੀ ਅਗਰ ਭਾਗ ਰੱਖੇ ਤਾਹੇ ਗੁਰ ਸਰਬ ਨਿਧਾਨ ਦਾਨ ਦੇਤ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਵਨਾ ਨਾਲ ਤੇ ਭਾਵੇਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਇੱਕ ਕੌਡੀ ਹੀ ਰੱਖਦੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਕੌਡੀ ਦੇ ਬਦਲੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨੌ ਨਿਧਾਂ ਅਠਾਰਾਂ ਸਿਧਾਂ ਤੇਰੀ ਝੋਲੀ ਵਿੱਚ ਪਾ ਦੇਗਾ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ, ਯਾਦ ਕਰੀਏ ਤੇ ਦਿਲੋਂ ਕਰੀਏ। ਜਿਵੇਂ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਦੁਰਯੋਧਨ ਨੂੰ, ਕਿਤੇ ਬੰਦਿਆ ਤੇਰੀ ਭਾਵਨਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਐਸੀ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਬਾਬਾ ਨੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਓਏ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ, ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਉਡੀਕਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਬੜਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਫਲਾਨਾ ਆਇਆ ਨਹੀਂ, ਬੜਾ ਸਮਾਂ ਹੋ ਗਿਆ ਫਲਾਨਾ ਆਇਆ ਨਹੀਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਰੋਜ਼ ਉਡੀਕਦਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਮਿੱਤਰਾਂ ਨੂੰ, ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ, ਕਦੇ ਇੰਜੀ ਆਪਣੇ ਘਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਉਡੀਕਿਆ ਕਰ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਉਡੀਕਿਆ ਕਰ। ਜਦੋਂ ਦਿਲੋਂ ਯਾਦ ਕਰੇਗਾ ਨਾ ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੇਰੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਵੇਖ ਕੇ ਆਪ ਆਏਗਾ, ਆਪ ਆਏਗਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਭਗਵਾਨ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਬਿਦਰ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਦੁਰਯੋਧਨ ਨੂੰ, ਦੁਰਯੋਧਨਾ ਖਿੱਚ ਬਿਦਰ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ, ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ, ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਵੇ ਰਾਜਨਾ। ਖਿੱਚ ਬਿਦਰ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ। ਇਹ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ, ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ। ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਆਵੇ ਲਾਲਨਾ, ਵਿੱਚ ਬਿਦਰ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਆਵੇ ਲਾਲਨਾ, ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਜੀ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ, ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਜੀ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ, ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਜੀ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ, ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ, ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਜੀ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ। ਖਿੱਚ ਬਿਦਰ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ, ਖਿੱਚ ਬਿਦਰ ਦੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ। ਤੇਰੇ ਕਿਹੜਾ ਆਵੇ ਰਾਜਨਾ, ਤੇ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ ਪੈ ਗਈ
तेरे केड़ा आवे राजना। राजन कौन तुम्हारे आवे कौन तुम्हारे आवे, पाओ गजर को देखो ओ गरीब मोहे आवे। प्रेम वेख्या सब को तेरे वस आगम अगोचरा, तू भगता के वस भगता तान तेरा। गुरु प्रेम वेखदा भाई सोमया, असी महल माड़िया नी वेखदे, असी ते प्रेम वेखदे आ, असी ते प्यार वेखदे आ। महाराज मैं आप जी का शुकराना किवें करा, तुसी मेरे गरीब दी दुकान ते चरण पाए। धन श्री गुरु अर्जन देव महाराज जी कहते, सोमया दुकान लाई। हां महाराज मैं दुकान लाई। की सौदा वेचिया? महाराज मैं घुंगणिया का प्रसाद वेचिया। कहते विक गया? हां महाराज जी विक गया। किन्नी कमाई हुई? ओ माया हुण हाथ विच ही है, अगे कर दिती महाराज, इन्नी कमाई हुई है, इन्नी कमाई हुई है। कहते चंगा सोमया, जिन्नी कमाई हुई है ना सारी कमाई सानू दे दे, सानू दे दे। सतवचन कह के भाई सोमे ने सारी कमाई गुरु साहब जी नू भेटा कर दी, भेटा कर दी। ये नहीं सोचा भी मेरी मां ने अमृत वेले उठ के इन्नी मेहनत नाल प्रसाद तैयार किया, मैं किन्नी मेहनत नाल वेचिया, ते कमाई कोई होर लै जाए, बड़ा वड्डा जिगरा करना पैंदा है। ताही ते कहिंदे ने मन्ने तरे तारे गुर सिख मन्ने नानक, भवे ना पिख ऐसा नाम निरंजन होए, जे को मन जाने मन कोए, अपनी मत त्यागनी पैंदी है। जदो गुरु दी खुशी लैनी होवे ना, गुरु दी मेहर लैनी होवे, उदों अपनी मत त्यागनी पैंदी है। प्रवान ही वो हुंदे ने जिन्हां ने अपनी मत त्याग दित्ती, अपनी मत त्याग दित्ती। सतवचन कह के भाई सोमे ने सारी कमाई सतगुरां नू भेटा कीती, नाल चलिया गया दरबार साहिब, सेवा कीती, संगत कीती, घर वापस गया। मां नू बड़ा चा चढ़िया, अज पहले दिन मेरा पुत कमाई करके आया, पहले दिन कमाई करके आया। सत संगत जी भज के पानी का गिलास लैके आई, भाई सोमे नू पड़ाया, पुत आ गया। हां मां आ गया। सौदा विक गया? हां मां विक गया। कहिंदी फिर ते कमाई काफी होई होनी है? हां मां बड़ी कमाई हुई। कहिंदी दिखा खां पुत किन्नी कमाई हुई, पुत दिखा खां किन्नी कमाई हुई है। मां कमाई ते बड़ी हुई, पर पंजवें पातशाह जी आप आके आप मंग के मेरे तो सारी कमाई लई, सारी कमाई लई। हुण मां भी भावना वाली, ये नहीं सोचिया भी सारी कमाई क्यों दिती, सारी कमाई क्यों दिती, शुकराना कर दी। कहिंदी महाराज धन भाग साडे गरीबां दे, धन भाग साडे गरीबां दे, गरीबां दे घरों तिल फुल तेरे दर ते गया, गरीबो गरीबी भेटा प्रवान कर ली, प्रवान कर ली। कहिंदे दूसरे दिन उठी, फिर प्रसाद तैयार करके भाई सोमे नू पड़ाया, फिर जाके दुकान लाई, देंद्या देंद्या फिर सारा प्रसाद विक गया। जदों अज दूसरे दिन की कमाई गिननी शुरू की, महाराज फिर आ गया, फिर आके बुला लिया, सोमया अज भी दुकान लाई। हां महाराज अज भी दुकान लाई। कहिंदे सौदा विक गया, प्रसाद विक गया? हां महाराज विक गया। कहिंदे किन्नी कमाई हुई? दूसरे दिन दी भी सामने कर दित्ती, महाराज इन्नी कमाई हुई है। कहिंदे चंगा सोमया, दूसरे दिन दी भी कमाई सानू दे दे। सतवचन कह के दूसरे दिन की कमाई भी सतगुरां नू भेटा कर दिती, नाल चलिया गया, सेवा सिमरन संगत कीती, घर गया। फिर मां नू दस्या, मां दूसरे दिन की कमाई भी सतगुरु लै गए। मां ने फिर शुकराना कीता, फिर शुकराना कीता। हुण इत्थे वेखिए, गुरु कोई माया दा भुखा नहीं सी, माया दी लोड़ नहीं सी। सतगुरु ते ए वेख रहे सन कि भाई सोमे नू बड़ा समा हो गया साड़ी संगत करदे नू, इनू संगत दा रंग चढ़िया कि नहीं चढ़िया, ए साड़े वचन मनदा कि नहीं मनदा। साध संगत सेवक ओही प्रवान हुंदा है जिहड़ा गुरु दे हुकम विच रहिंदा है। संतो सागर पार उतरी है, जे को वचन कमावे संतन का, सो गुर प्रसादी तरी है। कहिंदे महापुरखां दे वचन कमाउणे पैंदे ने, गुरुआं पीरां दी चाकरी करनी बड़ी औखी है। गुर पीरां की चाकरी महा करड़ी सुख सार। कहिंदे जिन्हां ने मन मार के कर ली, फिर सुख उन्हां दी झोली विच पैंदे ने,
कसवटियां लाला परखदा है रब परखदा भगतां प्यारियां नूं कदे देगां दे विच अवाल दिंदा कदे सीस ते चलाउंदा है आरियां नूं मन भी ओही सकदा जिन्हें तन दे नाल नाल मन दा मत्था टेक दिंदा मन का मत्था टेक दिता जेडे केवल तन का ही मत्था टेकते ना वह गुरु के बचन नहीं मन सकते वह गुरु के मार्ग से चल नहीं सकते भाई सोमे ने तन करके नहीं भाई सोमे ने मन करके मत्था टेकिया मन करके जेडे मन करके मत्था टेकते ने वह कहते सतगुरु जिथे रखे बेकुंठ ते थाई तू सबना के प्रितपाला जी ओ गरीब नवाज जिथे तेरी रजा होएगी उथे रहना ही सानू बिकुंठ दी न्याई है आखो सतनाम जिथे रखेगा प्रीत मां मेरिया उथे मेरा रहना ठीक है जिथे रखेगा प्रीत मां मेरिया उथे मेरा रहना ठीक है मेरा रहना ठीक है प्यारे जी उथे मेरा रहना ठीक है प्यारे जी उथे मेरा रहना ठीक है प्यारे जी उथे मेरा रहना ठीक है मेरे प्यारे उथे मेरा रहना ठीक है ठीक है रे प्यारे वाए उत्ते मेरा रहना ठीक है जिथे रखेगा प्रीत मां मेरिया प्रीत मां जी मेरिया उत्ते मेरा रहना ठीक जिथे रखेगा प्रीत मां मेरिया उत्ते मेरा रहना ठीक है जिथे मालक रखेगा ते मालक ने सानू सिखाया ही ए है गुरु अर्जन देव महाराज जी दा आपां हुण शहीदी दिहाड़ा मनाउणा ते गुरु सब सिखा के ही ए गए ने हर वेले मालक दी रजा विच रहना अरदास यही करनी महाराज तेरा भाणा मीठा ला हर नाम पदार्थ नानक मांगे भाणे विच रहना ही सानू सतगुरां ने सिखाया ते भाणे विच ओही रह सकदा साध संगत जी ने तन नहीं मन अगे रख दिता आखो सतनाम मन अगे रख दिता साध संगत दो दिन की कमाई सतगुरु लै गए अज तीसरे दिन हुण थोड़ा जिहा साध संगत सीधा जिहदे नाल केवल अज दे दिन दा प्रसाद तैयार हो सकदा केवल अज दे दिन दा प्रसाद तैयार हो सकदा है भाई सोमे दी मां उठी इशनान कीता प्रसाद तैयार करन लगी ते गुरु अर्जन देव महाराज जी दे चरणां दा ध्यान धर लिया अरदास कीती महाराज दो दिन इस घरों प्रसाद त्यार हो के जांदा है वेचिया ते ओदी कमाई तुहाडे दर ते जांदी रही मंगण दा तरीका किते आ जावे सद संगत सानू ते मंगना ही नहीं आया किते भखारी बन के गुरु दे अगों असीं मंगिया ही नहीं भखारी बनना बड़ा औखा है बड़ा औखा सद संगत कहिंदी महाराज दो दिन की कमाई तुहाडे दर ते जांदी रही है मेरे मन की भावना भी कमाई रोज जावे आखो सतनाम अंदर की भावना यह है भी कमाई तुहाडे दर ते रोज जावे
महाराज जाएगी तां जे कमाई आएगी, जे कमाई आएगी फिर सीधा आएगा, सीधा आएगा ते प्रसाद तैयार होएगा, प्रसाद तैयार होएगा ते वेचिया जाएगा, विकेगा ते कमाई गुरु दे दर ते जाएगी। हुण घर कमाई आउंदी नहीं ते सीधा कादा आवे, सीधा हुण अज दे दिन दा महाराज मन दी भावना वी रोज कमाई तुहाडे दर ते जावे, तुहाडे दर ते तां जाएगी जे कमाई आउण दा जरिया बणाए, जरिया बणाए। ਇਦਾਂ ਅਰਦਾਸ ਦਿਲੋਂ ਕਰਕੇ ਬਿਰਥੀ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋ ਗਈ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ। ਪ੍ਰਸਾਦ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਭਾਈ ਸੋਮੇ ਨੂੰ ਫੜਾਇਆ, ਫਿਰ ਜਾ ਕੇ ਦੁਕਾਨ ਲਾਈ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਵੇਹਨਿਆਂ ਵੇਹਨਿਆਂ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰਸਾਦ ਵਿਕ ਗਿਆ। ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਦੀ ਕਮਾਈ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਲਈ ਬੈਠਾ, ਉਡੀਕ ਰਿਹਾ ਕਦੋਂ ਮਹਾਰਾਜ ਆਉਣ ਤੇ ਕਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹ ਭੇਟਾ ਕਰਾਂ। ਪਰ ਅੱਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਏ ਨਹੀਂ, ਆਏ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਏ ਨਹੀਂ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਅੱਜ ਹੋਏ ਨਹੀਂ, ਤੇ ਮਨ ਵਿਰਾਗ ਵਿੱਚ ਆ ਗਿਆ। ਹਿਰਦੇ ਤੇ ਬੜੀ ਸੱਟ ਜਿਹੀ ਲੱਗੀ, ਹਿਰਦੇ ਨੂੰ ਬੜੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ ਕਿ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮਨਾ ਤੇਤੋਂ ਹੀ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਈ, ਤੇਤੋਂ ਹੀ ਕਦੇ ਭੁੱਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਈ। ਅੱਗੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰੋਜ਼ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਤੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਨੂੰ ਭਾਗ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਆਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੇ ਹਿਰਦੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਆ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਹਿਰਦੇ ਭਾਵਨਾ ਵਾਲੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਹਿਰਦਿਆਂ ਤੇ ਸੱਟ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਹਿਰਦਿਆਂ ਤੇ ਸੱਟ ਲੱਗਦੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਸਦ ਸੰਗਤ ਕਠੋਰ ਬਣੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਪੱਥਰ ਬਣੇ ਨੇ, ਉਹ ਤੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਵੱਲੀ ਨੂੰ ਪਿੱਠ ਕਰਕੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਤੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਕਰਕੇ ਲੰਘ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਉਹ ਕਦੇ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਮੱਥਾ ਟੇਕੇ ਬਿਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੰਘਦੇ। ਉਹ ਰੋਜ਼ ਉੱਠ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਡਰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਘੜੀ ਦਾ ਵਿਛੋੜਾ ਕਿਤੇ ਪੈ ਗਿਆ, ਅੱਜ ਨਾ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਜਾਇਆ ਗਿਆ, ਕਿਤੇ ਐਸਾ ਜੀਵਨ ਨਾ ਬਣ ਜਾਏ ਸਦਾ ਵਾਸਤੇ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਈਏ, ਇਹ ਵਿਛੋੜਾ ਕਿਤੇ ਉਮਰਾਂ ਦਾ ਹੀ ਨਾ ਬਣ ਜਾਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਹਿਰਦੇ ਆ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ, ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਦੇ ਸਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੱਤਾ ਰੇਤਾ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ, ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਤੱਤਾ ਰੇਤਾ ਪਾਇਆ ਗਿਆ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ, ਤੇ ਉਹ ਰੇਤਾ ਇੰਨਾ ਗਰਮ ਸੀ, ਜਦੋਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸੀਸ ਵਿੱਚੋਂ ਹੋ ਕੇ, ਪਿੰਡੇ ਤੋਂ ਹੋ ਕੇ ਹੇਠਾਂ ਡਿੱਗਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਮਾਸ ਵੀ ਉਤਾਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਇੰਨਾ ਤੱਤਾ ਸੀ ਰੇਤਾ, ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਮਾਸ ਵੀ ਉਤਾਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਫਿਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾ ਡੋਲੇ, ਫਿਰ ਭਾਣੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜਾਲਮਾਂ ਨੇ ਬਿਉਂਤ ਬਣਾ ਲਈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਉਂਦੀ ਗਊ ਦੀ ਖੱਲ ਉਤਾਰ ਕੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੜਿਆ ਜਾਏ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਦੀਨ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਜਾਂ ਧਰਮ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਣ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਸੈਦ ਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈਣ, ਜਾਂ ਧਰਮ ਭ੍ਰਿਸ਼ਟ ਹੋਣ ਦੇ ਡਰ ਤੋਂ ਸੈਦ ਸਾਡੀ ਲੜਕੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਬੂਲ ਕਰ ਲੈਣ। ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੀ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਤੇ ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਕਰਮ, ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਕਰਮ ਹੈ। ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਇਹ ਨਿਸ਼ਚਾ ਕਰ ਲਿਆ ਵੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸਰੀਰ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਣ ਦੇਣਾ, ਬਹਾਨਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰਾਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ, ਬਹਾਨਾ ਬਣਾ ਲਿਆ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਰਾਵੀ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ, ਅੱਗੋਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋਏਗੀ ਉਦਾਂ ਹੀ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਚੰਦੂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਨਾ ਵੀ ਰਾਵੀ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ, ਬੜਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਆਪ ਹੀ ਸਹੇੜ ਲਈ, ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਆਪ ਹੀ ਸਹੇੜ ਲਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਾਸ ਰੇਤੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰੀਰ ਤੋਂ ਲਿਆ ਪਿਆ, ਲਿਆ ਪਿਆ। ਜਦੋਂ ਰਾਵੀ ਦਾ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡੇ ਨੂੰ ਲੱਗੇਗਾ, ਬੜਾ ਤੜਫਣਗੇ, ਤੇ ਤੜਫਣਾ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਹਾਰੀ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ, ਆਪੇ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ, ਆਪੇ ਮੌਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਸੇਵਕ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਗਏ ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ, ਰਾਵੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਚੁੱਕ ਕੇ ਲਗਏ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਜਾਪ ਕੀਤਾ, ਜਾਪ ਕੀਤਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਦੋਂ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀ ਵਿੱਚ ਸਤਿਗੁਰੂ ਬੜੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਸੰਖੇਪ ਵਿਚਾਰ ਕਰਾਂ, ਜਦੋਂ ਰਾਵੀ ਦਾ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਸੀ, ਸਰੀਰ ਤੇ ਪਏ ਹੋਏ ਛਾਲਿਆਂ ਨਾਲ ਲੱਗਦਾ ਸੀ,
ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਣੀ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਛੂੰਹਦਾ ਸੀ ਤੇ ਦਰਦ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ, ਦਰਦ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਨੈਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਲ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਸੇਵਕਾਂ ਦੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਨੈਣਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਉਹ ਸਮਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦਾ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਮਹਾਰਾਜ, ਆ ਸਮਾਂ ਵੇਖਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਮਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਗਏ? ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਪਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਜਾ ਵਿੱਚ ਨੇ ਤੇ ਨਾਲ ਸੇਵਕ ਵੀ ਰਜਾ ਵਿੱਚ ਨੇ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਕੁਝ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਰਹੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਸੇਵਕ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਆਖੋ ਸਤਨਾਮ। ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀਆਂ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਠੋਕਰਾ ਨਾ ਮਾਰੋਏ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਠੋਕਰਾ ਨਾ ਮਾਰੋਏ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਠੋਕਰਾ ਨਾ ਮਾਰੋਏ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਠੋਕਰਾ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਉਕਨਾ ਨਾ ਮਾਰੋਏ ਰਾਵੀ ਦੀਆਂ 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 ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਉਕਨਾ ਨਾ ਮਾਰੋਏ ਮਾਰੋਏ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਉਕਨਾ ਨਾ ਮਾਰੋਏ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ। ਛਲ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਮੇਰੇ ਮਾਹੀ ਦੇ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ, ਛਲ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਮੇਰੇ ਮਾਹੀ ਦੇ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ, ਮਾਹੀ ਦੇ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ, ਛਲ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਮੇਰੇ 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 ਮਾਹੀ ਦੇ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ, ਛਲ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਠੋਕਰਾ ਨਾ ਮਾਰੋਏ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, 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 ਠੋਕਰਾ ਨਾ ਮਾਰੋ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਠੋਕਰਾ ਨਾ ਮਾਰੋਏ ਰਾਵੀ ਦੀਆਂ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਠੋਕਰਾ ਨਾ ਮਾਰ ਰਾਵੀ ਦੇ ਪਾਣੀਆਂ ਤੂੰ, ਛਾਲੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ ਮੇਰੇ ਮਾਹੀ ਦੇ ਸਰੀਰ ਉੱਤੇ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਪਾਣੀ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਛੋਹਦਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ, ਤੇ ਦਰਦ ਸੇਵਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਦਰਦ ਸੇਵਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਪਿਆਰ ਵਾਲੇ ਹਿਰਦੇ ਬਲੁੰਦਰੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਵਿਛੋੜਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ, ਵਿਛੋੜਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਈ ਸੋਮਾ ਵੀ ਹੁਣ ਡਰਦਾ, ਮੇਤੋਂ ਕੋਈ ਭੁੱਲ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ, ਮੇਤੋਂ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ, ਅੱਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਆਏ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮਨਾ, ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਉਡੀਕਦਾ, ਕਿਉਂ ਉਡੀਕਦਾ? ਹੋ ਸਕਦਾ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕੰਮ ਪੈ ਗਿਆ ਹੋਵੇ, ਸੰਗਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆ ਗਈ ਹੋਵੇ, ਨਾ ਸਮਾਂ ਮਿਲਿਆ ਹੋਵੇ, ਖੁਦ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਖੁਦ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਜਾਂਦਾ? ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਵੀ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਸਤਿਗੁਰੂ ਆਏ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਕਮਾਈ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂ, ਕਮਾਈ ਘਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਗਿਆ,
सतगुरां दा सोहना दरबार सजिया। तीसरे दिन की कमाई जाके सतगुरां दे चरणां च रख दित्ती। भाई सोमिया ये की है महाराज, तीसरे दिन की कमाई है। कहिंदे साडे कोल क्यों रखी जाना, ये तेरी मेहनत है, अपने घर लैके जा, घर लैके जा। भाई सोमा कहिंदा महाराज जिहड़ी पहला दो दिन लैके आए हो वह भी तो मेहनत मेरी हो ही सी, जे वह प्रवान कर सकते हो तो महाराज ये भी प्रवान करो, ये भी प्रवान करो। कहिंदे नहीं सोमिया, सानू माया दी लोड़ नहीं, सानू ते प्रेम दी लोड़ है, असी ते तेरा प्रेम वेखदे सी, तू साडा बचन मनदा कि नहीं मनदा, तैनू संगत दा रंग चढ़िया कि नहीं चढ़िया। कहिंदा महाराज मैनू नहीं पता तुसी की वेखदे सी, पर ये तीसरे दिन की भेटा प्रवान करो, प्रवान करो। साध संगत भाई सोमे दे जदों ऐसे प्रेम वाले बोल सतगुरां ने सुने ना, नाले ते नैणा दे विचों जल भर आए, संगतां भी हैरान हो गईयां। इन्ने ने प्यार वाले सेवक सतगुरां दे, और नौजवान अवस्था इस बच्चे दी इन्ना प्यार, इन्नी भावना। कहिंदे सतगुरां ने दोहें मुठियां मीच के ना भाई सोमे दे अगे कर दित्तियां। कहिंदे सोमिया एक मुठी विच लोक दे सुख ने, एक दे विच परलोक दे सुख ने, जेड़ी मुठी ते हाथ रख देंगा ओही तेरी झोली च खोल देंगे। आखो सतनाम, ओही तेरी झोली च खोल देंगे। भाई सोमा कहन लगा सतगुरु जी ना मैनू लोक दे सुख चाहिए, ना मैनू परलोक दे सुख चाहिए। सोमिया लोक दे सुख भी नहीं चाहिए, पर लोक दे सुख भी नहीं चाहिए, फिर चाहिदा की है, चाहिदा की है, ते प्यार वाले मंगदे की ने। हम भीख के भिखारी तेरे, तू निज पत है दादा, हो दयाल नाम दे हो मंगत जन को सदा, रहूं रंग राता। महाराज मैनू सुख नहीं चाहिए, तेरा प्यार चाहिए है, तेरा प्रीत, तेरी प्रीत चाहिए है, तेरा नेम चाहिए। सानू तेरिया फकीरिया कबूल दातिया, सानू तेरिया तेरिया फकीरिया कबूल दातिया, सानू तेरिया, सानू तेरिया गुण गावां दिन रात नानक चाओ। एहो महाराज लोक दे सुख नहीं चाहिए, पर लोक नहीं, परलोक दे सुख नहीं चाहिए, कृपा ए करो, मेर ए करो, जेड़े रंगां विच तुसी रंगे हो उसे रंगां विच मैनू भी रंग।
मैनू भी रंग लो सत संगत। जदों भाई सोमे ने यह मंग मंगी सतगुरु बड़े ही खुश होए ते खुश हो के कहन लगे सोमा शाह शाहां दा शाह बेपरवाह आखो सतनाम। तीन तीन वर सतगुरां ने दिते अज जिन्ने भी शाह परिवार ने ना जिदे नां दे मगर शाह लगदा होएगा जिहड़ी शाह बरादरी है कोई भी तुहानू गरीब नहीं मिलेगा जिदी माली हालत कमजोर हो रही हर एक दी चढ़दी कला कमाई कीती भाई सोमे ने सेवा कीती भाई सोमे ने ते साध संगत खास सारे परिवार रहे ने सारे परिवार रहे ने। किसी ने बड़ा सोहना लिखिया वो कहिंदे सिंच सिंच के माली मर गया मौज लई प्रबंधे ने कहिंदे फुल्लां नूं पानी देंदा देंदा माली मर जांदा ते जिहड़ी फुल्लां दी खुशबू है उह भवरा लै जांदा खुरच खुरच के मूसा मर गया मौज लई पचंगे ने मूसा कहिंदे ने चूहे नूं कहिंदे खुड पटदा पटदा चूहा मर जांदा है चूहा मर जांदा जिहड़ा खुड विच रहण दा आनंद है उह साध संगत जी कहिंदे सप लै जांदा सप लै जांदा फिर कहिंदे जोड़ जोड़ के किरसी मर गया मौज लई खर्चंदे ने जोड़ जोड़ के किरसी चले जांदे ने संसार तो अपने हत्थी ना दान कर सकदे ना पुन कर सकदे ना चंगे थां माया नूं ला सकदे उते जोड़ जोड़ के चले गए फिर जिहड़ा सत संगत माया तो सुख वो खर्च करन वाला लैंदा है खर्च करन वाला लैंदा अखीर ते कवि कहिंदा निंदा कर कर निंदक मर गया निंदा कर कर निंदक मर गया मौज लई सत संगे ने निंदिया करन वाले निंदिया कर कर चले जांदे ने मौज है जिहड़ा जीवन दा असल आनंद है उह सत संगी पुरश उठा लैंदे ने जीवन दे विच ऐसा जीवन ना बनायो कि केवल माया ही जोड़न ते लक बन ले माया जोड़ के साध संगत इथों बड़े चले गए किसी का नामो निशान नहीं जे असल धन सिंचोगे ना असल धन की है वह नाम का धन जे नाम का धन जोड़ोगे तुहानू भी सुख मिलेगा इत्थे ही नहीं मालक की दरगाह दे विच भी ते गां साध संगत पीढ़ियां दर पीढ़ियां भी उस कमाई तो सुख मानणगे सुख मानणगियां। सो इस परिवार ने भावना नाल श्रद्धा नाल बीबा करमजीत कौर जी महापुरखां दी संगत करदे समय समय दे नाल कार सेवा विच भी बड़ा ही योगदान पाउंदे ने भावें नगर दी भलाई दा कम होवे चाहे सत संगत गुरु घर विखे कार सेवा चल रही होवे जां होर भी किते समाज सेवा किसे भी तरह दी होवे हर तरह करके गुरु दा हुक्म मन्नदे होए संगत दा हुक्म मन्नदे होए झोली विच पवाउंदे ने इही अरदास बेनती जीवनवाजी कृपा करनी मेहर करनी इस परिवार नूं अपने चरणा नाल जुड़ी रखना अगे तो भी वध चढ़ के सेवा करन दा सिमरन करन दा बल बख्शिश करना बहुत जाप होया बड़ी सेवा हुई बड़ा सिमरन होया गुरु साहब कृपा करन अपने दरों घरों खुशियां बख्शिश करन और जिन्हें भी परिवार इन्हां दे नाल बीबियां भैणां मातावां जिन्हां ने सेवा कीती सारियां दे नां लईए ते साध संगत ठीक नहीं लगदा पर गुरु साहब जानी जाणने मातावां भैणां बीबियां ने नाल बड़ी सेवा कीती कोई कहण दी गल नहीं अखीं वेख्या गुरु साहब दी हजूरी विच बचन कर रहे हां गुरु साहब कृपा करन सब दी होई मन दी भावना पूरी करन जिथे जिथे जो जो सेवा किसे ने नवाई है जिवें जिवें हाजरी किसे ने लवाई है सब दी हाजरी गुरु साहब प्रवान करन मेहर करन ते सत संगत महापुरख बाबा सरूप सिंह जी चंडीगढ़ वाले वह भी समय समय दे नाल हाजरियां भर के गए दास नानक सर कलेरां तों सत्कारयोग श्रीमान संत बाबा हरभजन सिंह जी उन्हां तों वरोसाया जत्था दास दे जत्थे कोलों परिवार दे विच विचरदियां बाणी पढ़दियां कथा कीर्तन करदियां कोई भी भुल होगी होवे संगत बख्शन योग है होईयां तमाम भुलां बख्श लैणियां मैं धारणा ते समाप्ति दी भी पढ़नी है पर उस तों पहलां बच्ची ममता बड़े ही दिन हो गए 15 दिन ही हो गए कहिंदी नूं क्योंकि दास दे कष्ट आई सी धन तेरी सिखी जिदे विच भाई मंझ दा प्रसंग ते उहदे विच लड़कियां दे प्रति मैं धारणा पढ़ी हस हस तोरी बावला धीआं धन ने बगाना हुंदियां
रोज कहिंदी बाबा जी ये धारना पढ़ दियो, रात ते नाराज ही होगी मेरी धारना नहीं पढ़ी। ते आओ संगत है जड़ी ओ गुरु है, संगत गुरु है ते गुरु दा हुक्म मनना चाहिदा। मैं धारना पहला ये पढ़ांगा, फिर आपां सारे अरदास दी धारना पढ़ के फिर समाप्ति होएगी। आईयां संगतां दा बहुत बहुत धन्नवाद, जिन्ने कदम रखे दास दे परिवार दे सिर मत्थे ते, उपरंत पाई कड़ा प्रसाद दी देग वरतेगी। सतगुरु निजी स्थाना तेनू चाले पौणगे, गुरु का लंगर तैयार है, सारी संगत ने प्रसादा छक के जान दी कृपालता करनी। आओ सारे प्यार नाल पढ़ो, कोई भी रसना वांझी ना रहे। तिया धन ने बगाना हुंदिया, हस हस तोरी बाबला। तिया धन ने बगाना हुंदिया, हस हस तोरी बाबला। प्यारे जी हस हस तोरी बाबला, मेरे प्यारे हस हस तोरी बाबला। प्यारे जी हस हस तोरी बाबला, मेरे प्यारे हस हस तोरी बाबला। हस हस तोरी बाबला, हस हस तोरी बाबला। तिया धन ने बगाना जी हुंदियां, बगाना हुंदियां, हस हस तोरी बाबला। तिया धन ने बगाना हुंदियां, हस हस तोरी बाबला। तोरी बाबला, तन ने बिगाना हुंदियां, हस हस तोरी बाबला। आओ सारे जाने, कोई भी रसना वांझी ना रहे गुरु साहब दी हजूरी विच, क्योंकि परिवार ने बड़ी भावना नाल सेवा कीती है, सारियां संगतां ने भी लाहा लिया। ते गुरु साहब दे चरणां च अरदास करिए, महाराज कृपा करो, मेहर करो, ये प्रीत ये प्रेम इस तरह बनाई रखना, अपने दरों घरों सब नूं खुशियां बख्शनिया। सारे पढ़ो, कोई भी रसना वांझी ना रहे। इच्छा सब दे मना दी, सब दे मना दी पूरी होवे, जिन्ना ने तेरा नाम जपे। इच्छा सब दे मना दी पूरी होवे, जिन्ना ने तेरा नाम जपे। इच्छा सब दे मना दी पूरी होवे, जिन्ना ने तेरा नाम जपे। मना दी पूरी होवे, तेरा नाम जपिया। धन्यवाद करो गुरु नानक दा, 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 बात करो गुरु नानक दा, करो गुरु नानक दा, धन्यवाद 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 करो गुरु नानक दा, बात करो गुरु नानक दा, धन्यवाद करो गुरु नानक दा। जिन्ने रौनक लाई घड़ी सुभागी आई, धन्यवाद करो गुरु नानक दा, धन्यवाद करो गुरु नानक दा, रौनक लाई धन्यवाद।
करो गुरु नानक दा, करो गुरु नानक दा। सब दे मना दी पूरी होवे जिन्ना ने तेरा नाम जपया, सब दे मना दी पूरी हो जिन्ना ने तेरा नाम जपया। हाजरी गरीबां दी लायो दाता जी, साडी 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 हाजरी गरीबां दी लायो दाता जी, ਸਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਆਇਓ ਦਾਤਾ ਜੀ, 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 ਸਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਓ ਦਾਤਾ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ। एक कड़ी आती करी आती आती गोशे जोगी मसोला, फिरत फिरत प्रभु आया भरयाए, प्रभु बेनती अपनी पत्नी लाए